students, so in the last three videos we have covered major portions of first chapter, that is matter and our surroundings. Now we are going to see more important topics of this chapter, that is whether the matter can change its state or not. मतलब solid, liquid, gas और हमने दो और states पर, that is plasma and Bose Einstein condensate. तो हमारा basic इस video में ये discuss करने वाले हैं कि क्या ये जो भी states of matter हमने discuss किया, क्या वो अपना state change कर सकते हैं? Like solid, can solid be converted to liquid or can liquid be converted to gas? So that question we are going to answer in this video, as well as we are going to answer कि जब ये state change करता है, तो इनके अंदर basically क्या changes आते हैं? क्या पार्टिकल्स, जो उसके अंदर पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, उनमें क्या चेंजेस आते हैं, व्हाट हैपेंस इनसाइड, और ऐसे कौन से फैक्टर्स इफेक्ट करता है जब वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट पे जाता है. ओके, एंड वी आर गोइंग टू लर्न मेनी इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस दैट हैज बीन आस्क्ड इन योर एग्जाम्स. ओके, सो यू हैव टू कीप नोटिंग डाउन ईच एंड एवरी पॉइंट दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस. जैसे कि मैं कहीं पर भी वीडियो पे कहूंगी कि यू हैव टू नोट इट डाउन, सो यू हैव टू मेक नोट्स फॉर दैट पर्टिकुलर डेफिनेशन और पर्टिकुलर टॉपिक. Okay, so let's start with today's video. First of all, we are going to discuss that can matter change its state. So the answer is yes, matter can change its state. Simple example है, हम लोग क्या करते हैं, घर पे ice ले लेते हैं, right? तो ice थोड़ी देर बाहर रखते तो क्या होता है, it gets melt into liquid. अगर आप उसी liquid को जब आप गर्म करो तो it will get converted into gas. So similar way, मतलब क्या, हमें पता है water जो होता है, solid as ice, then liquid as water and gas as water vapor की तरह exist करते हैं. Right. So what questions we need to answer in this particular change of state of matter? That is, क्या होता क्या है matter के अंदर जब change होता है state का? Second one, what happens to the particles of the matter during the change of state? Third one, how does this change of state take place? Actually, a state change करना खुद ब खुद होता है या फिर कोई factors है जिसको affect करते हैं? Okay. So first of all, first factor जो मैटर को चेंज करने के लिए, मैटर का एक स्टेट से दूसरे स्टेट पे चेंज करने के लिए, वो फर्स्ट फैक्टर है इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर. ओके, सो इन दिस वीडियो वी विल बी बेसिकली डिस्कसिंग ओनली अबाउट द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर. इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट द इफेक्ट ऑफ प्रेशर. ओके, फर्स्ट इफेक्ट ऑफ चेंज ऑफ टेम्परेचर एंड द सेकेंड वन इज इफेक्ट ऑफ चेंज ऑफ प्रेशर. राइट, तो ये दो फैक्टर्स है जो क्या करता है जब कोई मैटर अपना स्टेट चेंज करता है, ये दो फैक्टर्स इफेक्ट करते हैं. So we are going to discuss about what the effect of change of temperature. For that I have mentioned a experiment or activity that has been mentioned in your NCERT textbook also. And this experiment is very easy, you can even perform in your laboratory. Okay, what you have to do is you have to take a beaker of ice, just as you can see this apparatus over here. So yahan pe maine beaker liya hai, niche you can see that I have used Bunsen burner to provide heat. Okay, and I have suspended a thermometer to measure the temperature. Okay, now what you have to do here, you have to take some ice and you have to make the Bunsen burner give supply heat to the beaker of ice. So kya hoga, ek particular temperature pe ice melt ho jayega, aapko us temperature ko record karna hai, thodi der ke baad wapas Bunsen burner se heat continuously hi dena hai. Kya hoga, thodi der ke baad water jo hai, jo water bana hoga, wo water gas pe convert hoga. तो दो टाइम आपको टेम्परेचर नोट करना है, एक टाइम जब आपका आइस वाटर में मेल्ट होता है और दूसरा वाटर जब वाटर वेपर में. सो दिस एक्टिविटी इज वेरी इजी, ओनली यू हैव टू डू द लाइक रिकॉर्डिंग इन योर थर्मोमीटर. ओके, सो व्हाट यू हैव टू डू हियर, टेक अबाउट 150 ग्राम ऑफ आइस इन अ बीकर, सस्पेंड अ लेबोरेटरी थर्मोमीटर सो दैट इट्स बल्ब इज इन कॉन्टैक्ट विद द आइस. कैन यू सी इन दैट पर्टिकुलर फिगर, इट इज शोन दैट आपका जो थर्मोमीटर का जो बल्ब है नीचे का, वो किस पे कॉन्टैक्ट में होगा, आइस के. Then what you have to do, you have to start heating the beaker. क्योंकि नीचे हमने क्या दिया, Bunsen burner है जो laboratories में आपने देखा होगा, right? अब क्या करेगा, थोड़े time बाद क्या होगा, obviously आप गर्म करो तो ice क्या होगा, melt होगा. Now note that temperature when the ice starts melting. Note, record your observations for this conversion of solid to liquid state. आपको वो temperature note करना जब आपका ice क्या है, liquid में convert हो रहा है. Now put a glass rod. फिर क्या करना है, एक बार आपको लगा कि पानी पूरा पानी में कन्वर्ट हो गया आइस, तो यू हैव टू पुट अ ग्लास रॉड एंड यू हैव टू शेक इट एंड देन यू अगेन हैव टू व्हाट, रिकॉर्ड द ऑब्जर्वेशन, स्टार्ट बॉइलिंग, कीप अ केयरफुल आई ऑन द थर्मोमीटर रीडिंग टिल मोस्ट ऑफ द वाटर हैज वेपराइज्ड, रिकॉर्ड योर ऑब्जर्वेशंस फॉर द कन्वर्शन ऑफ वाटर इन लिक्विड स्टेट टू गैसियस स्टेट. सो एक सॉलिड टू लिक्विड स्टेट एंड लिक्विड टू गैसियस स्टेट, दोनों टाइम आपको थर्मोमीटर में क्या करना है, रिकॉर्डिंग नोट करनी है. ओके, सो व्हाट ऑब्जर्वेशंस एंड कंक्लूजन
get from this activity? First of all, कि हमें पता चलेगा कि जब आप ये experiment करोगे, तो आप देखोगे कि क्या है, जब आप नीचे से bunsen burner से heat supply कर रहे हो, तो आपके eyes जो है, वो melt होना चालू होगा, right? तो वो जो temperature है, जहाँ पे eyes melt होना चालू हो रहा है, वो temperature तब तक constantly रहता है, जब तक पूरा eyes जो है water में convert नहीं होता. इवन हम कह रहे हैं कि क्या है, बर्नर से हम हीट तो सप्लाई कर रहे हैं, पर आपके थर्मोमीटर में रीडिंग क्या नहीं हो रहा है, चेंज नहीं हो रहा है, जब तक सारा आइस किस पे कन्वर्ट नहीं हो जाता, वाटर में कन्वर्ट नहीं हो जाता. तो वो जो हीट एनर्जी नीचे से बंसन बर्नर से सप्लाई हो रहा है, वो जा कहाँ रहा है, दैट वी आर गोइंग टू रिकॉर्ड इन दिस पर्टिकुलर ऑब्जर्वेशन. ओके, ड्यूरिंग द एक्सपेरिमेंट ऑफ मेल्टिंग दैट द टेम्परेचर ऑफ द सिस्टम डस नॉट चेंज. ओके, टेम्परेचर ऑफ द सिस्टम डस नॉट चेंज मतलब जब आपने आइस को क्या किया, आइस मेल्ट होना चालू हो, वो जो टेम्परेचर वो चेंज नहीं हो रहा है. आफ्टर द मेल्टिंग पॉइंट इज रीच, मेल्टिंग पॉइंट मतलब मैंने जैसे कहा आइस पानी में कन्वर्ट होना जब चालू हुआ, उस टेम्परेचर सपोज एक टेम्परेचर होगा, वो कभी भी चेंज नहीं होगा जब तक सारा आइस किस पे कन्वर्ट नहीं हुआ, लिक्विड में कन्वर्ट नहीं हुआ, टिल ऑल द आइस मेल्ट. सेकेंड वन, दिस हैपेंस इवन दो वी कंटिन्यू टू हीट द बीकर, दैट इज वी कंटिन्यू टू सप्लाई हीट. मतलब हम लोग कंटिन्यूअसली बर्नर से हीट सप्लाई करें तो भी क्या है, टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा. दिस हीट गेट्स यूज्ड अप इन चेंजिंग द स्टेट बाय ओवरकमिंग द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द पार्टिकल्स. अगर वो टेम्परेचर चेंज नहीं कर रहा है, राइट, थर्मोमीटर में रीडिंग चेंज नहीं हो रहा, तो वो जो हीट एनर्जी हम नीचे से सप्लाई कर रहे हैं, वो हीट एनर्जी जा कर रहा है. इट इज वॉट इट इज यूज्ड अप टू कन्वर्ट वन स्टेट, मतलब आपका जो आइस है उसको वाटर में कन्वर्ट करने के लिए. ऑब्वियसली आइस सॉलिड फॉर्म में है तो वहां पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है, तो वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को कम करने के लिए, मींस ऑब्वियसली आइस टूट रहा है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑटोमेटिकली कम होगा. सो टू ओवरकम द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, वो हीट एनर्जी जो नीचे सप्लाई कर रहा है वो उसमें यूज अप होगा, इससे थर्मोमीटर में क्या नहीं होगा, रीडिंग बदलेगा नहीं. ओके, नाउ एज दिस हीट एनर्जी इज एब्जॉर्ब्ड बाय द आइस विदाउट शोइंग एनी राइज इन द टेम्परेचर, it is considered that it gets hidden into the contents of the beaker and is known as latent heat. Latent matlab kya hai, hidden. ab yahan pe kya hai, thermometer mein reading change nahi ho raha hai aur aapka ice melt bhi ho raha hai. so what it means, aapka heat jo hai absorb kar liya hai ice ne, taki wo ice jo hai uske force of attraction ke barrier ko overcome karke usko kis pe convert kare, liquid pe convert kare. to as such wo heat thermometer mein record nahi ho raha, matlab it is absorbed by the ice and it is hidden. So that is why it is called as what, latent heat. Okay, so latent heat मतलब जो उसे absorb किया, जो कि temperature बढ़ा नहीं रहा, but it is using to overcome the force of attraction so that it can be converted into another state of matter. Okay, now पहला आता है what is latent heat of fusion. हमने पढ़ा what is latent heat, that is a hidden heat that is used to overcome the force of attraction between one state of matter. अब वहां पे आइस के केस में हमने पढ़ा कि वो एब्जॉर्ब करके किस पे कन्वर्ट कर रहा था, लिक्विड में कन्वर्ट कर रहा. सो हाउ कैन वी एक्सप्लेन व्हाट इज लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन. नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, स्टार्ट नोटिंग डाउन फ्रॉम हियर व्हाट इज लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक एंड दिस हैज बीन आस्क्ड इन योर एग्जाम्स मोस्ट फ्रीक्वेंटली. सो व्हाट इज लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, अब इसकी डेफिनेशन आपको प्रॉपरली जैसे कि जैसे वैसे ही लिखना है, रट्टा नहीं लगाना है, पहले आपको उसको समझना है व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दैट पर्टिकुलर डेफिनेशन एंड यू हैव टू राइट इट विदाउट मिसिंग ईच एनी वर्ड फ्रॉम दिस पर्टिकुलर डेफिनेशन. ओके, व्हाट इज लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, कि कितना अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी रिक्वायर्ड है टू चेंज 1 केजी ऑफ अ सॉलिड इनटू लिक्विड at atmospheric pressure at its melting point is known as latent heat of fusion. जैसे हमने कहा वो जो temperature है वो same है, मतलब वो आपके melting point है जहाँ पे आपके ice जो है water में convert हो रहा है. तो कितना energy उसको required है, क्योंकि वो temperature बढ़ा नहीं रहा तो वो heat सारा absorb कर रहा है, तो उसको कितना ऐसा hidden heat की जरूरत है ताकि वो 1 kg of solid को किस पे convert कर सके, लिक्विड में कन्वर्ट कर सके. स्टैंडर्ड कंडीशंस क्या है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड एट इट्स मेल्टिंग पॉइंट. सो राइट डाउन दिस डेफिनेशन एज इट इज, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. द अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी, जो आपने हिडन हीट अभी कहा, कितना हीट एनर्जी उसको चाहिए 1 kg ऑफ आइस को कन्वर्ट करने के लिए, किसमें, लिक्विड में, कौन से कंडीशन पे, एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड एट इट्स मेल्टिंग पॉइंट. So particles in water at 0 degree Celsius have more energy as compared to the particles in the ice at the same temperature. अब इसका explanation
बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे रिलेटेड एक मार्क्स का क्वेश्चन पूछा है, ठीक है, क्यों 0 डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है, सेम टेम्परेचर है, आइस का भी सेम टेम्परेचर, क्योंकि हमने कहा जिस थर्मामीटर में रीडिंग नहीं हो रहा क्योंकि वो हीट एनर्जी एब्जॉर्ब करके किस पे कन्वर्ट कर रहा है, वाटर में, तो क्यों 0 डिग्री पे वाटर का जो एनर्जी है वो ज्यादा है एज कम्पेयर टू दैट ऑफ आइस एट द सेम टेम्परेचर। ऑब्वियस बात है क्योंकि आइस ने एनर्जी एब्जॉर्ब किया, राइट, एंड दैट आइस गॉट कन्वर्टेड इनटू व्हाट, वाटर। तो आइस जब वाटर में कन्वर्ट हुआ तो वो सारा एनर्जी कौन लेके गया, वाटर लेके गया। सो वो जो एनर्जी उसे एब्जॉर्ब किया वो कन्वर्ट हो गया वाटर के अंदर, तो वो एनर्जी अभी किसके पास है, वाटर के पास है। आइस ने सिर्फ एब्जॉर्ब करके किस पे कन्वर्ट कर दिया, उसको किस पे कन्वर्ट कर दिया, वाटर के पास। तो वो जो भी एनर्जी उसे एब्जॉर्ब किया नाउ इट इज प्रेजेंट एट व्हाट, वाटर, वाटर के पास है वो। तो इसीलिए 0 डिग्री सेल्सियस पे मतलब सेम टेम्परेचर पे आइस के पास जितना एनर्जी नहीं है उससे कहीं ज्यादा किसके पास है, वाटर के पास है, क्योंकि जो एनर्जी उसे एब्जॉर्ब किया वो वाटर को दे दिया है। ओके, सो दैट इज द थिंग यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट एट द सेम टेम्परेचर वाटर विल बी हैविंग मोर एनर्जी एज कम्पेयर टू दैट ऑफ द आइस एट द सेम टेम्परेचर। सॉलिड को 1 kg ऑफ सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए जितना एनर्जी चाहिए होगा उसको हम क्या कहते हैं, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, हिडन हीट, मतलब वो टेम्परेचर बढ़ा नहीं रहा बट इज कन्वर्टिंग वन स्टेट इनटू अनदर स्टेट। नाउ ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं, सो यू कैन नोट इट डाउन, क्योंकि ये क्वेश्चन 1 मार्क में मैंने कहीं बार देखा है, पूछा गया है। सो व्हाई द पार्टिकल्स इन वाटर एट 0 डिग्री, जो अभी हमने जस्ट डिस्कस किया कि सेम टेम्परेचर पे वाटर के पास क्यों ज्यादा एनर्जी एज कम्पेयर टू दैट ऑफ द आइस, तो मैंने उसको यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। ये वैल्यू अगर आपको याद करना है तो याद कर सकते हैं, अदरवाइज जैसे मैंने एक्सप्लेन किया उसको आप वर्ड्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। ओके, सो एक्चुअली क्या है, आपका जो हीट आइस को जो कन्वर्ट करने के लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड होती है वो कुछ 3.35 × 10⁵ जूल पर केजी, मतलब 1 kg में कितना एनर्जी लगानी पड़ रही है वो वैल्यू है, ठीक है। सो दस एनर्जी ऑफ 1 kg ऑफ वाटर, मतलब ये जो एनर्जी आइस ने एब्जॉर्ब किया, राइट, तो उसे क्या किया, वो एनर्जी अभी किसके पास है, वाटर के पास है। तो वो सेम टेम्परेचर पे वाटर के पास इतना अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है वो ज्यादा है एज कम्पेयर टू दैट ऑफ द आइस एट द सेम टेम्परेचर। दस एनर्जी ऑफ 1 kg ऑफ वाटर एट 0 डिग्री सेल्सियस इज 3.35, दैट इज दिस एनर्जी इज मोर देन दैट ऑफ द आइस एट द सेम टेम्परेचर। क्यों, क्योंकि आइस ने क्या किया, इसको एब्जॉर्ब करके कन्वर्ट कर दिया, तो वो एनर्जी किसके पास है अभी, वाटर के पास है। नाउ अगर आपसे पूछे कि सेम टेम्परेचर पे वाटर भी है और आइस भी है, और आपको अगर सपोज बर्न्स हुए या कुछ भी हुआ, ठीक है, तो आपको कौन सा ज्यादा कूलिंग इफेक्ट देगा, क्या आइस देगा या वाटर देगा, दिस इज अ क्वेश्चन। सो व्हिच कॉजेस मोर कूलिंग, दैट इज आइस एट द सेम टेम्परेचर और वाटर एट द सेम टेम्परेचर। सो द आंसर इज आइस। क्यों, क्योंकि आइस क्यों, अभी हमने देखा कि आइस क्या कर रहा था, हीट एनर्जी जो नीचे से दे रहा है उसको एब्जॉर्ब कर रहा था, राइट, इट इज एब्जॉर्बिंग एनर्जी, हीट एनर्जी फ्रॉम द सराउंडिंग। तो सपोज आपको यहाँ पे बर्न्स हुए तो अगर आप आइस लगाओगे तो आइस के पास वो टेंडेंसी है कि क्या करेगा, वो हीट एनर्जी को क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा सराउंडिंग से, सो दैट इट कैन ओवरकम द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एंड इट कैन बी कन्वर्टेड इनटू लिक्विड। तो इसलिए क्या है, आइस के पास क्या है, एब्जॉर्ब कर रहा है वो, तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, उसका एनर्जी भी ज्यादा होगा। ओके, सो इन द प्रोसेस ऑफ फ्यूजन 1 kg ऑफ आइस, ठीक है, at the same temperature is able to withdraw from the surroundings कितना energy, इतना energy, क्योंकि इतना energy उसको required है किसमें convert करने के लिए, water में convert करने के लिए। तो ice के पास 1 kg of ice को इतना joule energy क्या है, वो absorb कर लेता है। तो जब आप absorb कर रहे हो heat energy तो आपको ठंडक महसूस होगा, so this way ice can cause what, more cooling, okay, more heat energy than 1 kg of water at the same temperature. Hence, at 0 degree Celsius, ice is more effective in cooling than the same quantity of water at the same temperature. क्योंकि आपने आपके water में जो convert हो उसके पास already वो heat energy absorb है, तो obviously वो उतना cooling नहीं करेगा. Okay? Now, solid into liquid state. जब आपका solid liquid पे convert होता है, तो obviously जैसे मैंने कहा force of attraction क्या हो रहा है, वो break कर रहा है. तो क्या होगा, जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा तो टेम्परेचर आप जब बढ़ा रहे हो सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए, तो क्या होगा, सॉलिड विल बी, अभी सॉलिड के पार्टिकल्स पहले जो अपने पोजीशंस पे मूव करते थे, नाउ दे विल बी एबल टू मूव फास्टर, क्योंकि टेम्परेचर प्रोवाइड करो, और आपने पढ़ा जब टेम्परेचर आप इंक्रीज कर दो तो काइनेटिक एनर्जी उसकी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। सो इंक्रीजिंग द टेम्परेचर ऑफ द सॉलिड द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द पार्टिकल्स इंक्रीजेस। सेकेंड वन, ड्यू टू इंक्रीज इन काइनेटिक एनर्जी द पार्टिकल्स स्टार्ट वाइब्रेटिंग विद ग्रेटर स्पीड,
क्योंकि सॉलिड पे क्या था, वो सिर्फ अपने पोजीशन पे वाइब्रेट कर रहे थे। जब आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो क्या होगा, दे विल स्टार्ट वाइब्रेटिंग विद अ ग्रेटर स्पीड। नाउ द एनर्जी सप्लाइड बाय द हीट, जो आप नीचे से जो हीट एनर्जी बंसन बर्नर से भी दे रहे थे, वो हीट एनर्जी किस पे यूज किया, टू ओवरकम द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द पार्टिकल्स। द पार्टिकल्स लीव देयर फिक्स्ड पोजीशंस एंड स्टार्ट मूविंग मोर फ्रीली। A stage is reached when solid melts and is converted into liquid. So you can note down all these points. You can pause the video and you can take a screenshot and then write down all the points. So यहाँ पे क्या होगा, जब solid liquid में convert हो रहा है, तो क्या होगा? पहले तो kinetic energy बढ़ जाएगी, temperature आप increase करो, तो जैसे temperature increase करो, kinetic energy बढ़ेगी, तो वो अपने position को अपने position से freely move करके, they will be at a stage solid will be completely converted into what? Liquid. इस तरीके से आपके घर पे जो आइस होता है वो क्या करता है, सराउंडिंग से हीट एनर्जी एब्जॉर्ब करके थोड़े टाइम बाद क्या हो जाता है, आइस पूरे पानी में कन्वर्ट हो जाता है। ओके, सो व्हिच कॉजेस मोर कूलिंग, आइस। ओके, सेम टेम्परेचर पे अगर आपके पास वाटर और आइस होगा तो ये याद रखना, आइस क्या करता है, एनर्जी एब्जॉर्ब करके वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को खोल के वो वाटर में कन्वर्ट करता है। ओके, नाउ व्हाट इज मेल्टिंग पॉइंट। ओके, हम जैसे हमने कहा कि एक टेम्परेचर है जिसके अंदर आइस कंप्लीटली कन्वर्ट्स इनटू वाटर। सो व्हाट इज दैट मेल्टिंग पॉइंट, प्लीज नोट डाउन दिस डेफिनेशन व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट। मिनिमम टेम्परेचर एट व्हिच अ सॉलिड मेल्ट्स टू बिकम अ लिक्विड एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज कॉल्ड मेल्टिंग पॉइंट। मिनिमम टेम्परेचर जहां पे आपका सॉलिड किस पे कन्वर्ट हो रहा है, लिक्विड पे एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज कॉल्ड एज इट्स मेल्टिंग पॉइंट। अब मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस कितना है, 273.15 केल्विन। हम टेम्परेचर स्केल्स के बारे में नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, व्हिच आर द टेम्परेचर स्केल्स, हाउ टू कन्वर्ट टेम्परेचर, दैट इज आल्सो वन ऑफ द टॉपिक इन योर चैप्टर। देन द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ अ सॉलिड इज एन इंडिकेशन ऑफ द स्ट्रेंथ ऑफ द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन इट्स पार्टिकल। इसका मतलब क्या है कि इस पर्टिकुलर लाइन का मतलब, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, कि आपका जितना मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होगा, ठीक है, मतलब उतना ही उस सॉलिड के अंदर क्या है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है, मतलब ज्यादा एनर्जी लगानी पड़ रही है उनको अलग करने के लिए। इट मींस व्हाट, जितना ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट उतना ही उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा, ज्यादा होगा। सो ऑलवेज रिमेंबर दिस पॉइंट, जितना मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा उतना ही उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा, इसे अलग करने में आपको ज्यादा टेम्परेचर बढ़ानी पड़ रही है। ओके, नाउ द प्रोसेस, ये जो हम लोगों ने मेल्टिंग पॉइंट का, इसको दूसरा भी क्या कहते हैं, फ्यूजन। इसलिए हम लोगों ने स्टार्टिंग में क्या कहा, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। तो व्हाट इज फ्यूजन, फ्यूजन इज नथिंग बट द मेल्टिंग, बट इवन फ्यूजन टर्म इज आल्सो यूज्ड। सो द प्रोसेस ऑफ मेल्टिंग, दैट इज चेंज ऑफ सॉलिड इनटू लिक्विड स्टेट, इज आल्सो नोन एज व्हाट, फ्यूजन। सो प्लीज नोट इट डाउन, फ्यूजन मतलब क्या होता है। नाउ नेक्स्ट, हमने जैसे कहा एक्सपेरिमेंट में टेम्परेचर हम बढ़ाते गए, जब आइस पूरा वाटर में कन्वर्ट हो गया वो एक टेम्परेचर, उसके बाद वापस आप बर्नर तो चालू ही रखे, जब वाटर में कन्वर्ट होगी तो फिर वाटर किस पे कन्वर्ट होगा, जब टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो लिक्विड विल बी कन्वर्टेड इनटू वेपर स्टेट, राइट। तो लिक्विड इनटू गैसियस स्टेट हम बात करने वाले हैं। तो व्हेन वी सप्लाई हीट एनर्जी टू द वाटर, क्या होगा, जब आप हीट एनर्जी सप्लाई करोगे तो वाटर धीरे धीरे किस पे कन्वर्ट होगा, वेपर के अंदर कन्वर्ट होगा। सो व्हेन वी सप्लाई हीट एनर्जी टू वाटर, पार्टिकल स्टार्ट मूविंग मोर फास्टर, क्योंकि अब क्या है, आप गैस में कन्वर्ट करो और गैस के अंदर क्या है, पार्टिकल्स की मूवमेंट क्या होती है, ज्यादा होती है। तो लिक्विड में ऑलरेडी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम है, राइट, दे वर एबल टू मूव। नाउ इफ यू विल इंक्रीज द टेम्परेचर, व्हाट विल हैपन, इट विल बी एबल टू मूव मोर फास्टर एज कंपेयर टू बिफोर। ओके, सो एट अ सर्टेन टेम्परेचर अ पॉइंट इज रीच्ड व्हेन द पार्टिकल्स हैव इनफ एनर्जी टू ब्रेक फ्री फ्रॉम द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑफ ईच अदर। एक टाइम ऐसा आएगा जो लिक्विड के अंदर, हमने कहा है कि सॉलिड लिक्विड गैस के अंदर में से सॉलिड में सबसे ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। अब लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करो, ऑब्वियसली लिक्विड का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है एज कम्पेयर टू दैट ऑफ गैस। तो जब आप टेम्परेचर इंक्रीज करो तो ऑटोमेटिकली क्या, लिक्विड के अंदर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो भी धीरे धीरे क्या होगा, कम होता जाएगा, एंड दे विल बी एबल टू मूव मोर फ्रीली, क्योंकि गैसेस मूव मोर फ्रीली एज कम्पेयर टू दैट ऑफ लिक्विड्स। ओके, सो नोट दिस डाउन टू। नाउ एट दिस टेम्परेचर the liquid start changing into gas. Okay, so you can take a screenshot of this and you can note it down all the points. Now, जैसे हमने melting point discuss किया, right? The minimum temperature at which the solid is converted into liquid. The same, what is boiling point? Boiling point मतलब क्या है? The temperature at which a liquid starts boiling at the atmospheric pressure is known as boiling point. ठीक है, जैसे हमने उसके लिए बोला वैसे ही same, जो temperature पे liquid क्या होता है, बॉइल होना चालू होता है और गेट्स कन्वर्टेड इनटू व्हाट,
गैस वेपर्स में कन्वर्ट होना चालू होगा उस पर्टिकुलर टेम्परेचर को हम क्या कहते हैं, बॉइलिंग पॉइंट। ओके, तो जहां पे आपका वॉटर क्या है स्टार्ट्स बॉइलिंग, दैट टेम्परेचर इज कॉल्ड एज बॉइलिंग पॉइंट। अब दूसरी चीज है कि बॉइलिंग बल्क फेनोमेनन है। बल्क मतलब पूरे मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर के अंदर होता है। ये सिंपल चीज है, हम घर पे भी ऑब्जर्व कर सकते हैं, राइट। जब आप एक बीकर में पानी गर्म करने रखो, घर पे आप तपेले में पानी गर्म करने रखो, तो क्या होता है जब आप गर्म करते हो पानी, तो आप देखते हो कि अंदर अंदर से भी मॉलिक्यूल्स ऐसे उबल उबल के ऊपर आते हैं, राइट। तो बॉइलिंग कैसा है, अंदर मीन्स अ बल्क फेनोमेनन, इट ऑकर्स फ्रॉम मीन्स इनसाइड पूरे मॉलिक्यूल्स जितने भी प्रेजेंट होगा लिक्विड में, उन सब में क्या होगा मीन्स वॉट उन सब बॉइल्स में क्या होगा, हीट एनर्जी एब्जॉर्ब होंगे और दे विल स्टार्ट टू बॉइल। सो इट इज अ बल्क फेनोमेनन। पार्टिकल्स फ्रॉम द बल्क ऑफ द लिक्विड गेन इनफ एनर्जी टू चेंज इनटू वेपर स्टेट। जैसे मैंने कहा हर एक मॉलिक्यूल क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा टू कन्वर्ट इट इनटू गैसियस स्टेट। ओके, फॉर वाटर दिस टेम्परेचर इज व्हाट, हमें याद है मेल्टिंग पॉइंट कितना था 273.15। सेम वे में वाटर का बॉइलिंग पॉइंट क्या है 373 केल्विन। सो नोट इट डाउन। अब यहां पे मैंने सिंपली बताया है कि जैसे ये आइस है तो पार्टिकल्स क्या है मूव नहीं कर सकते बिकॉज देयर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इज मोर। अब क्या करें, मैंने उसको मेल्ट किया तो किस में कन्वर्ट हो गए, वाटर में कन्वर्ट हो गए। सो नाउ द पार्टिकल्स मूव फास्टर एंड अपार्ट। अब थोड़ी देर के बाद आपने इसको बॉइल किया तो द पार्टिकल्स आर फार अपार्ट एंड मूव वेरी क्विकली एंड रैंडमली, तो आपका वाटर किस में कन्वर्ट हो गए, स्टीम में कन्वर्ट हो गए। ओके, सो दिस चेंज ऑफ स्टेट ऑफ मैटर आई हैव शोन हियर। नाउ एक और चीज, जैसे मैंने कहा आपका वो टेम्परेचर जहां पे आपका वाटर जो है वेपर में कन्वर्ट हो रहा है, जो बॉइलिंग पॉइंट है, वो टेम्परेचर जो होता है, जब तक सारा वाटर बॉयल नहीं हो जाता वेपर में कन्वर्ट हो, तो वो टेम्परेचर कॉन्स्टेंट रहता है, जो बॉइलिंग पॉइंट है जो टेम्परेचर वो कॉन्स्टेंट रहता है। तो आप जब बर्न्स अगेन वो टेम्परेचर अगर कॉन्स्टेंट है तो जो हीट एनर्जी अब नीचे से दे रहे वो कहाँ जा रहा है, अगेन इट इज एब्जॉर्ब्ड बाय वाटर टू कन्वर्ट द वाटर इनटू व्हाट, वेपर। तो अगेन वो लेटेंट है मतलब हिडन है, तो इवन यू व्हाट यू विल से लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, क्यों, क्योंकि यहाँ पे आप लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट करो, सो दैट इज व्हाई इट इज लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। ओके, सो द अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी रिक्वायर्ड टू चेंज 1 kg ऑफ वाटर इनटू वेपर एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर एट बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर इज कॉल्ड एज लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। अब इस डेफिनेशन से आपको ऐसा दिख रहा होगा कि आपने जैसे लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन समझा है सेम ही है, ठीक है, कुछ चीजें एकदम सेम है, सिर्फ इतना है कि यहाँ पे कितना हीट एनर्जी चाहिए हमें लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट करने के लिए एट इट्स एटमॉस्फेरिक प्रेशर एट इट्स बॉइलिंग पॉइंट। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट एंड राइट डाउन द डेफिनेशन एज इट इज एंड इवन इट इज गिवन इन योर एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक। अब यहाँ पे देखो सॉलिड, अब हम लोग ये डिस्कस करने वाले हैं। नाउ व्हाट इज लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन में एक और चीज पूछा गया है कि जो वाटर को वेपर में कन्वर्ट करना, तो जैसे मैंने कहा कि वहां पे कैसे था 3.35 जूल हमने यूज किया, सिमिलर वे वाटर को जो वेपर में हमें कन्वर्ट करना है तो हमें कितने एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, दैट इज द वैल्यू ऑफ लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन ऑफ वाटर इज 22.6 × 10⁶ जूल पर केजी, दस द एनर्जी ऑफ 1 kg। हाँ, अब ये क्वेश्चन पूछा गया है कि लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन से बहुत फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चन है कि आपका स्टीम जो वाटर वेपर में जो स्टीम कन्वर्ट हुआ वो ज्यादा बर्न्स, मतलब आपको स्टीम लगेगा तो ज्यादा बर्न्स होगा, या फिर वही वाटर जो बॉइल हो रहा है वो वाटर लगने पे आपको ज्यादा बर्न हो सकते हैं, ठीक है। तो आंसर होगा स्टीम। जैसे हमने आइस के अंदर पढ़ा था कि वो क्या कर रहा है, वो सराउंडिंग से हीट एनर्जी लेके आइस ज्यादा कूलिंग कर सकता है, राइट। यहाँ पे क्या है, आपका स्टीम जो है जो बाहर निकल रहा है ऑब्वियसली वो क्या है, उसने वेपर में कन्वर्ट किया, पर उसने कुछ एनर्जी जो लिक्विड ने हिडन हीट में एब्जॉर्ब किया था कन्वर्ट इट इनटू वेपर फेज, दैट इज इनटू स्टीम। तो वो एनर्जी अभी किसके पास है, स्टीम के पास है, क्योंकि लिक्विड ने अब वो एनर्जी स्टीम में कन्वर्ट करने के लिए यूज किया, तो ऑब्वियसली नाउ वो हीट एनर्जी किसके पास होगा, स्टीम के पास। तो एनर्जी जो है हीट कंटेंट जो ये लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन अभी किसके पास होगा, स्टीम के पास होगा। तो ऑब्वियसली स्टीम लगने पे क्या होगा, ज्यादा आपको बर्न्स होगा एज कंपेयर टू दैट ऑफ व्हाट वाटर एट द सेम टेम्परेचर। अगर आपको ऐसा अचानक उठा और स्टीम से जितना सीवियर बर्न्स होते हैं उससे कहीं मतलब वो कहीं ज्यादा होता है एज कंपेयर टू वाटर, दिस यू कैन आस्क योर मदर आल्सो। ओके, नाउ दस द एनर्जी ऑफ 1 केजी ऑफ स्टीम एट 100 डिग्री सेल्सियस इज 22.6। जैसे मैंने कहा कि वाटर को वेपर में कन्वर्ट करने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए, इतना एनर्जी। तो जो एनर्जी 1 kg ऑफ स्टीम को कन्वर्ट करने के लिए जो
यूज किया वो ऑब्वियसली स्टीम के पास है, दैट इज मोर देन दैट ऑफ वाटर एट द सेम टेम्परेचर. सो दैट इज व्हाई स्टीम कॉजेस मोर सीवियर बर्न्स एज कंपेयर टू दैट ऑफ वाटर. सो दिस इज सेम क्वेश्चन जो मैंने बहुत बच्चों ने मुझसे पूछा भी था ये टॉपिक चालू होने से पहले. सो द आंसर टू योर क्वेश्चन इज दिस वन. क्या है हमें जो स्टीम जो है द एनर्जी ऑफ 1 केजी ऑफ स्टीम मतलब जो आपका 373 केल्विन जो होता है वो 100 डिग्री सेल्सियस भी होता है बॉइलिंग पॉइंट पे, राइट? तो वो कितना इतना ज्यादा है. जैसे मैंने कहा वाटर ने वो एब्जॉर्ब किया टू कन्वर्ट इनटू वेपर स्टेट, तो एनर्जी जो उसे एब्जॉर्ब किया वो किसके पास होगा? वो वेपर लेके जा रहा है तो स्टीम के पास है वो एनर्जी, तो इसलिए उसके पास जो एनर्जी है ये 22.6 जूल पर केजी, इतना एनर्जी उसमें ज्यादा है एज कंपेयर टू दैट ऑफ वाटर एट द सेम टेम्परेचर. सो दैट इज व्हाई इट विल कॉज व्हाट सीवियर बर्न्स. सो यू कैन राइट द आंसर लाइक दिस, द एनर्जी ऑफ 1 केजी ऑफ स्टीम एट 100 डिग्री सेल्सियस इज 22.6 × 10⁶ जूल पर केजी मोर देन दैट ऑफ वाटर एट द सेम टेम्परेचर. दिस मींस दैट स्टीम एट 100 डिग्री सेल्सियस is a more effective heating agent than water as it has absorbed extra energy that is latent heat of vaporization. This is your main answer. क्यों? क्योंकि steam के पास जो water ने absorb किया था latent heat वो किसके पास होगा? अभी steam के पास होगा. Then जैसे latent heat of vaporization वाला energy steam के पास है, ज्यादा energy है, that is why it causes severe burning at the same temperature. That is why steam causes more severe burns as compared to boiling water. When 1 kg of steam at 100 degree Celsius is condensed to 1 kg of water, heat energy is equal to. मतलब आप simply यहाँ पे बता रहे हैं जब आप heat provide करो वो steam में convert होगा और आपको condense करने के लिए कितनी energy चाहिए. Now, so we infer that हमने ये सारे experiment और ये latent heat of vaporization से हमने ये infer किया कि that matter can be changed into another state. Yes, matter can be changed into another state by what? By changing the temperature. आप जब temperature change करो तो one state से वो किस पे convert हो रहा है? दूसरी state के अंदर convert हो रहा है. So matter can change its state by changing the temperature. So we have learned that substances around us change state from solid to liquid and liquid to gas on application of what? Heat. But there are some that change directly from solid state to gaseous state and vice versa without changing into liquid state. Now this is very important क्योंकि आपको ये question भी पूछा गया, ये भी important है. कई बार ऐसा होता है कि जैसे हमने भी पढ़ा कि solid से वो liquid में convert हुआ, फिर liquid से वो gas में convert हुआ. तो कई बार ऐसा होता है कि वो solid से directly liquid में ना जाकर directly किस में convert हो जाता है? किस में? Gas में convert. Simple example है हमारे घर पे अगरबत्ती जो solid form में है वो solid किस में convert हो जाता है? Gas में convert होता है. सिमिलरली जो कपूर जो यूज करते हैं कैंपर जो होते हैं वो कैंपर भी क्या जब आप उस पर कैंपर जलाते तो क्या होता है? वो डायरेक्टली कन्वर्टेड इनटू गैस. फिर आपने इवन नैफ्थलीन बॉल्स देखा होगा, राइट? जो घर पे डालते हैं नैफ्थलीन के सब बॉल्स आते हैं वो भी किस में कन्वर्ट होते हैं? सॉलिड से डायरेक्टली गैस में. लिक्विड में कन्वर्ट होते ही नहीं है. सो देयर इज एन एक्टिविटी विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये एक्टिविटी आपको वापस आएगा, ठीक है, दूसरे चैप्टर्स के अंदर. तो ये थोड़ा हम समझ लेते कि एक्चुअली होता क्या है. यहाँ पे आपने क्या, ये एक्सपेरिमेंट बहुत ही इजी है. यहाँ पे बंसन बर्नर यूज किया है, एक चाइना डिश यूज किया. चाइना डिश के अंदर मैंने डाला है अमोनियम क्लोराइड, ठीक है. अमोनियम क्लोराइड इज अ सॉल्ट. तो अमोनियम क्लोराइड डालने के बाद मैंने क्या किया, उसको एक फनल लिया, उसको इन्वर्टेड मीन्स उल्टा रखा और उसको यहाँ पे कॉटन प्लग लगा दिया ताकि क्या है कोई भी चीज जो है वो बाहर तक नहीं जाए. मतलब यहाँ से जो भी होगा इट विल नॉट बी गोइंग आउट, ओके. सो व्हाट हैपेंस, यहाँ पे जब आप हीट दे रहे हो तो क्या होगा, ये जितने भी यहाँ पे अमोनियम क्लोराइड है वो सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट नहीं होगा, इट विल बी कन्वर्टेड इनटू व्हाट? गैस. सो यहाँ पे जैसे बर्नर से अमोनियम क्लोराइड आपने हीट करवाया तो क्या होगा, वेपर्स ऑफ अमोनियम क्लोराइड मीन्स ये सॉलिड से डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट होगा और यहाँ पे आपको क्या है, वेपर्स ऑफ अमोनियम क्लोराइड मिलेगा, ठीक है. सो दिस इज कॉल्ड अ सॉलिडिफाइड अमोनियम क्लोराइड, क्योंकि यहाँ पे जो सॉलिड अमोनियम क्लोराइड है वो किस पे कन्वर्ट हो रहा है? इट इज गेटिंग कन्वर्टेड इनटू व्हाट? इट इज कन्वर्टेड गेटिंग कन्वर्टेड इनटू वेपर, ठीक है. और ये वेपर इधर आके क्या हो जाता है? कंडेंस हो जाता है, ओके. सो व्हाट इज सब्लिमेशन, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन करो. व्हाट इज सब्लिमेशन कई बार पूछा जाता है. व्हाट इज सब्लिमेशन कुछ नहीं है, जैसे हमने कहा अमोनियम क्लोराइड को जब हमने गर्म किया सो वो किस पे डायरेक्टली कन्वर्ट हुआ? डायरेक्टली कन्वर्टेड इनटू वेपर ऑफ अमोनियम क्लोराइड, नॉट कन्वर्टिंग इनटू लिक्विड. सो सब्लिमेशन क्या है? A change of state directly from solid to gas without changing it. This has to be mentioned.
सॉलिड से वो गैस में कन्वर्ट हो रहा है विदाउट चेंजिंग इन टू वॉट लिक्विड. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो प्लीज कीप इन माइंड कि आपको ये लिखना ही है विदाउट चेंजिंग इन टू लिक्विड इज कॉल्ड एज सब्लिमेशन. इसके एग्जाम्पल्स है नेक्टरिन बॉल्स जैसे मैंने कहा, ड्राई आइस दैट इज सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड और अमोनियम क्लोराइड जो भी हमने एक्सपेरिमेंट में यूज किया. दूसरा है वॉट इज डिपोजिशन. अब जैसे मैंने कहा अमोनियम क्लोराइड वहां पे गया राइट और वो वेपर फॉर्म में हुआ और वो वापस वेपर का है वहां पे कंडेंस हो जाएगा सॉलिड फॉर्म में आ जाएगा. सो वॉट इज डिपोजिशन. सब्लिमेशन का उल्टा क्या होगा, गैस वापस किस पे कन्वर्ट हो जाएंगे सॉलिड के अंदर विदाउट कन्वर्टिंग इट टू लिक्विड. तो मतलब वहां पे एक स्टेप स्किप हो रहा है. सो द डायरेक्ट चेंज ऑफ गैस टू सॉलिड इज द उल्टा, सॉलिड टू गैस सब्लिमेशन, गैस टू सॉलिड क्या होगा डिपोजिशन. द डायरेक्टली द डायरेक्ट चेंज ऑफ गैस टू सॉलिड विदाउट चेंजिंग इन टू लिक्विड इज कॉल्ड एज डिपोजिशन. सो हमने इस चैप्टर अभी इस वीडियो के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ा, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, वॉट इज सब्लिमेशन, वॉट इज फ्यूजन, ठीक है, क्यों स्टीम इतना क्रिएट करता है, वॉट इज डिपोजिशन. ये सब इंपॉर्टेंट है. चाहिए तो आप इसको स्क्रीन शॉट करो और फिर लिखो नोटबुक में हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है. एंड आई विल बी चेकिंग योर नोटबुक. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू नोट आउट ईच एंड एवरी पॉइंट विद एग्जाम्पल्स. ओके, टिल देन नोट्स बनाओ. इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट हाउ टू कन्वर्ट द टेम्परेचर, टेम्परेचर स्केल के बारे में डिस्कस करेंगे. नेक्स्ट फैक्टर दैट इज इफेक्ट ऑफ प्रेशर, कि प्रेशर इस मैटर कैसे चेंज कर सकते हैं. टिल देन कीप स्टडी. बाय. थैंक यू.